Ram Bhandari has a small workshop in Ilyas Nagar where he repairs cricket bats. Here is a list of his customers: Sachin Tendulkar, Rahul Dravid, MS Dhoni, Suresh Raina, Virat Kohli and Gautam Gambhir. It's not just Indian players. Matthew Hayden, Ricky Ponting, Chris Gale, Shivnarayan Chandrapal, Luke Wright and Karen Pollard have also sought his help to fix their bats. पहला वो आईपीएल खेलने के लिए आए थे चंद्रपॉल, बेंगलोर रॉयल चैलेंजर्स खेल रहे थे, तो उधर ताज वेस्टर्न होटल में रूम था, उधर ही बुला रहे थे मेरे को, बोला कि बनाना था एक बैट। तो जाने के टाइम में बोलते थे कि भंडारी कितना हुआ। मैं बोला खुशी से 5 रुपया दिया भी चलता है, 5000 दिया भी चलता है, खुशी दान महाकैलान, खुशी से दिया तो एक 5 रुपीस दिया भी मैं खुश हूँ। बोला what this Bhandari, 5 rupees, 10 rupees, take 5,000. All cricketers have favourite bats and a handicap when they wear out. They always look for competent repairmen who can put them back in shape. Ram Bhandari is in demand because he understands how important it is to keep intact the weight and balance of the bat while repairing it. बैट ऐसा पकड़ के बराबर पकड़ के खड़ सकता है तो वो खेल सकता है। एक क्या आता है, छोटे बच्चे रहते हैं तो बड़ा बैट रहता है, तो ऐसा पकड़ के साइड में ऐसा उठाया तो हाँ ये बैट खेलेगा, नहीं तो उसको ऐसा लटक गया तो क्या सोच रहे, हाँ हेवी हो गया बैट, नालायक है उसके लिए। अच्छा ऐसा इसलिए ऐसा पकड़ के दिखा जाता है। It was Rahul Dravid who spotted his skill first and told his friends about him. The word spread and Ram Bhandari soon had the who's who of cricket sending their bats to him. दूसरा कंपनियां एक दो बैट देती हैं उसको, तो वो बेसिक खेल रहा है वैसा बैलेंस दूसरा बैट में नहीं मिलता है, क्योंकि हर कंपनी का बनावटी थोड़ा अलग अलग रहता है। किसी का बॉटम वेट रहता है, किसी का करू ज़्यादा होता है, किसी का करू कम रहता है, इसका हैंडल पतला रहता है, इसका ओवल हैंडल रहता है। जो आदत नहीं है तो बेचारा वो क्या करेंगे, फिर मेरे को बोलते हैं कि ये बैट थोड़ा बैलेंस देखो ना, बोलते हैं। तो मैं लेके देखता हूँ बैट, हाँ क्या फॉल्ट है उनका। जो पहले बेसिक खेल रहे हैं, जो अच्छा सेट हुआ बैट, वो बैट को लेके ये बैट को मैं टैली करता, खुद मैं पकड़ के इसे खेल के टैली करता, हाँ इसका ये फॉल्ट है बोल के फॉल्ट पकड़ के फिर वैसे बनाना। Besides Rahul Dravid, Ram Bhandari has also had a long association with Sachin Tendulkar. He says he reduced the weight of Sachin's bat from 1350 grams to 1250 grams. He has also acted in the upcoming movie Sachin, where he plays himself in a scene. बाद में किया, दोनों बैट को वेटलेस बनाया, वेटलेस बना के दूसरा दिन फिर स्टेडियम गया, जाके बैट दिया। तो बाद में सचिन बोले कि ओके गुड भंडारी सुपर, ऐसा बोले। वो बैट किसी को भी नहीं देते, टूट जाएगा कुछ भी करेगा फिर किट में रखना। मैं बोलता था मुझे मास्टर बैट रहना चाहिए, तो मास्टर बैट को लेके दूसरा नया जो बैट आता है वो लेके वो हिसाब से वो कैसा है, कितना वेट है, कितना हाइट है, वो हिसाब से बना के गया। Ram Bhandari moved to Bengaluru from Bihar in 1979. He had learned carpentry from his grandfather and took to repairing bats in his spare time initially. That has become his main job now.
Despite having an impressive list of customers, Ram Bhandari remains a poor man. He says he never demands money from the Indian players and accepts whatever they give. The international players pay him between rupees 600 to rupees 800 depending on the nature of repair. इंडियन प्लेयर को तो मैं चार्ज नहीं करता, नहीं बोलता हूँ मैं, क्योंकि हमारे घर के हैं, उन्हें खुशी दान महाकल है, उन्हें जो देते हैं उसमें खुश हूँ मैं। प्लेयर लोग अच्छा फीस देते हैं तो बाहर का आदमी सोचते हैं कि बड़ा बड़ा प्लेयर का बैट बनाता है, भंडारी करोड़पति रहेगा, चलने के लिए गाड़ी भी नहीं है, रहने के लिए घर भी नहीं है, भाड़े के घर में रहता हूँ। करता है, चल रहा है, अभी तक चलता है, क्या करें, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, वो तो चलाना ही पड़ता है, चल रहा है।